અમારો ગ્રુપ આજે રોજમરા જિંદગીનો એક નાનકડું દ્રશ્ય પ્રસ્તુત કરવા જઈ રહ્યું છે આ દ્રશ્ય આજ સુધી મૂવીમાં જોવા મળતું હતું પણ હવે આ દ્રશ્ય એક ઘર છોડીને બીજે ઘર જોવા મળે છે હું આશા રાખું છું કે આ નાટક પરથી કોઈ પણ પરિવારને ખોટું નહીં લાગે હવે હું બધાને વિનંતી કરું છું કે બધા શાંતિ જાળવી રાખે અને હવે આપણે આ નાટકને આગળ નિહાળીશું मेरा चश्मा देखा है यार रोज रोज का नाटक हो रहा है तो चश्मा देख लो तो क्या बोला आपने मैं आपके और आपके बाप की नौकर नहीं हूँ जब देखो तब खाना बनाऊँ कपड़े धो और बाप के चश्मे भी मैं ही ढूंढते खुद देख लो खाला पप्पा आई रे यार तू मगजमारी करो छो देखा तुम नहीं खबर नहीं पड़ती आज वाले फोना में देन वाचो शांति थी अब अपनी लाइफ में शांति आपो यार गज <laughs> मारी कर रहे हैं <laughs> खाली पापा पापा ये क्वेश्चन मुझे तो समझ नहीं आ रहा अब तो बेटा इतना सिंपल क्वेश्चन है आप पहले ट्राई करो अगर ना हो तो गाइड लो अगर फिर भी ना हो तो ही पूछना ठीक है अब ट्राई करो ये ये एक हिस्से मेरे को समझ में आ गया लगा तो, दा। तो नहीं है। ना ना तो हमको हमको ना और शांति भी बात है बेस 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 बैनर मजा आ भाई कितना दिनस पछे आ यार बेस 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 શું ચાલે છે જિંદગી ઝંડ થઈ ગઈ છે અલા ઓફિસમાં બોસનો ટેન્શન ઘરમાં બૈરીનો ટેન્શન અને પેલા ડોવો આખો દિવસ ફસ ફસ અરે अंकल अंकल ये धर्मशाला क्या होता है बेटा वृद्धाश्रम ऐसी जगह का वहां पर बूढ़े लोग रहते हैं चल मुझे आज तो ऑफिस के लिए निकलना है चिंटू को भी स्कूल छोड़ना है चल मिलते हैं ठीक है, है? आज यार तो पहले बात तो अच्छी करते तो वृद्धाश्रम उनका यूं है तो खाओ आ बात और इज्जत के वाली मंजू

आप है ना दादाजी के रूम में जाओ और उनकी चादर लेके आओ क्यों पापा कल तुम्हारे दादाजी बाहर जाने वाले हैं। कहा कल हम उनको वृद्धाश्रम में छोड़ के आ रहे हैं ठीक है बेटा ये चादर आधी क्यों लग रही है मुझे वो मैंने आपके लिए रखी है जब आप बूढ़े हो जाओगे तब आपको मुद्दा वही आधी चादर काम आएगी बेटा, तुम्हारे दादाजी कहीं नहीं जा रहे हैं? आप दादाजी के पास जाओ। पिताजी माफ कर मुझे मुझे आज पता चला कि जब छोटे बड़ों का अनादर करते हैं तो कैसा होता है पिताजी मुझे माफ कर दीजिए पिताजी बेटा तुझे माफी मांगने की जरूरत नहीं ये गलती मेरी जब तू छोटा था तब मैंने तेरे दादाजी को वृद्धाश्रम भेज दिया था और उसका परिणाम मुझे आज तक मिल रहा है वो कहते हैं ना जैसी करनी वैसी करनी कहीं नहीं जा रही है कि यह नाटक के किसी भी परिवार को दुख नहीं होगा, तो माता पिता की रहने की जगह है जब बच्चे बड़े हो जाते हैं और अपने माता पिता को अपने घर में नहीं रख सकते तो वे अपने माता पिता को वृद्धाश्रम में छोड़ देते हैं आज के समय 80 परसेंट નાનપણમાં નથી રાખ્યા શું તમે તમારા માતા પિતાને નાનપણમાં હેરાન નથી કર્યા શું તમારા માતા પિતાએ તમારી જીત પૂરી નથી કરી શું તમારા માતા પિતાએ એમને જે જોઈએ એ ન લાવીને તમને નથી લાવી આપી શું તમારી માતાએ ભીડી પથારીમાં સુવીને તમને સૂકી પથારીમાં નથી સુડ્યા શું તમારા પપ્પાએ રાત દિવસ મહેનત કરી તમને સારી રીતે નથી ભણાવ્યા શું તમારા માતા પિતાએ તમને લાળથી નથી રાખ્યા